الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی بزرگی کبریائی اسی اللہ وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما رب ذوالجلال کے لیے لائق و زیبا ہے جس رب العالمین نے ہم تمام کو انسان بنایا، مسلمان بنایا، توحید پرست بنایا، شرک و کفر کے دلدل سے بچا کر کے توحید کے نور سے منور فرمایا، جس رب العالمین نے ہم تمام کو جمعہ کے فریضے کو انجام دینے کے لیے اپنے مقدس گھر کے اندر جمع فرمایا، جو رب العالمین اپنے ہر ادنا بندے سے بے تحاشا محبت کرتا ہے، اس کی محبت کی کوئی مثال نہیں، اس کی محبت لامحدود ہے، رب العالمین کی ذات وہ ذات ہے کہ بندے اس کی نافرمانی کریں، سرکشی کریں، اس کی بغاوت کریں، تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو رزق سے نواز رہا، بعدہ لاکھوں کروڑ درود و سلام ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے تمام برگزیدہ بندوں پر، تمام انبیاء کرام، تمام صحابہ کرام، تمام صالحین، تمام صدیقین، تمام شہداء پر، خصوصاً میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، وذات مقدسہ مطہرہ جنہیں اللہ رب العزت نے ساری کائنات کے لیے اور قیامت تک کے لیے نبی اور رسول بنا کر کے خوشخبری دینے والا اور عذاب سے ڈرانے والا نبی بنا کر کے مبعوث فرمائے۔ محترم حاضرین، ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم اس نبی کی امت سے ہیں جس نبی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا مقام دیا، بڑا مرتبہ دیا۔ ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تمام انبیاء کرام کے سردار، تمام انسانیت کے سردار، روز قیامت سب سے پہلے جس کی قبر کھلے گی، قبر سے جو اٹھیں گے وہ پیارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ جنت کی سرزمین پر سب سے پہلا قدم جس کا پڑے گا وہ میرے اور آپ کے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے۔ ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ ہم اس نبی کی امت ہیں۔
हम उस नबी की उम्मत हैं जो आई तो सबसे आखिर में हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जन्नत में सबसे पहले मेरी उम्मत जाएगी। हम वो उम्मत हैं जिस उम्मत का नबी अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में लोगों के लिए सिफारिश करेंगे, तो हम बड़े खुश नसीब हैं। तो मोहतरम हाज़रीन, मुख्तसर हम्द सना के बाद आज के इस मुख्तसर जुमे के अंदर जिस मौजू के तहत कुछ बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा, मौजू है माह सफ़र और बदशगुनी। सफ़र का महीना, उसके ताल्लुक़ से माशरे के अंदर जो खुराफात, जो बिदात राइज हैं, उसके हवाले से चंद बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। अल्लाह ताला से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व ताला मेरी टूटी फूटी ज़ुबान से हक जारी फरमाएँ और हम तमाम को कुरान हदीस के हक बातों को सुनने के बाद, समझने के बाद हमेशा इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाएँ। आमीन या रब्बल आलमीन। मोहतरम हाज़रीन, दौरे हाजिर में मुसलमानों में इल्मे दीन किताब व सुन्नत से इतनी दूरी पैदा हो गई जिसकी वजह से आज मुसलमानों का एक बड़ा गिरोह, एक बड़ी जमात बातिल रसूमात, गैर इस्लामी रसूमात, बातिल अकायद, इसी तरह की बहुत सारी खुराफात बिदात में मुलव्वस, बहुत सारी गुमराहियों में आज उम्मत का एक बड़ा गिरोह, बड़ी जमात डूबी हुई है। उन्हीं खुराफात में से माह सफ़र को मनहूस समझना, आज जिस महीने से हम और आप गुज़र रहे हैं, ये सफ़र का महीना, और इस महीने के ताल्लुक से लोगों के अंदर बहुत सारी खुराफात राइज हैं। मसलन सबसे पहले तो इस महीने को मनहूस समझा जाता है और इस महीने के अंदर कोई भी खैर का काम नहीं किया जाता, कोई भी खुशी का काम नहीं किया जाता, शादी ब्याह नहीं किए जाते, और इस महीने के अंदर किए गए काम को नुकसान का बाइस और ज़रिया समझा जाता है, सबब समझा जाता है। इसीलिए लोग जो हैं इस महीने के अंदर शादी ब्याह नहीं करेंगे, अगर किसी का घर बना है तो उसकी ओपनिंग नहीं होगी, दुकान की शुरुआत नहीं होगी, नए सिरे से तिजारत की शुरुआत नहीं होगी। तो इस तरह इस महीने के ताल्लुक से लोगों के जहनों में ये गलतफहमी है और ये बिदअत या खुराफात समझ लीजिए लोगों के जहनों में है कि लोग इसको मनहूस समझते हैं। हालाँकि ये महीना अल्लाह तबारक व तआला के दीगर महीनों की तरह है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना, खुद अल्लाह तबारक व तआला ने इस महीने के ताल्लुक से कोई नहूसत बयान नहीं की, लोगों ने अपने तरफ से इस महीने को मनहूस बना दिया। सही बुखारी की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अज़्ज़मानु क़द इस्तदारा कहैअतिही यौम खलक़ल्लाहु अस्समावाति वल-अर्ध, ज़माना उसी हालत में पलट आया जिस हालत में उस वक्त था जिस वक्त अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन और आसमान को बनाते वक्त इन महीनों को बनाया था, ज़माने को बनाया था, साल उसी हालत में पलट आया। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे फरमाते हैं कि साल 12 महीने का होता है जिनमें 4 महीने हुरमत वाले, 3 लगातार आते हैं, दिलकायदा, दिलहिज्जा और मुहर्रम, एक दरमियान में आता है रजब का महीना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साल के 12 महीने बताए और उनमें 4 महीनों की फजीलत आपने बयान फरमाई, कहा कि साल के 12 महीनों में 4 महीने हुरमत वाले हैं, फजीलत वाले हैं। इसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी महीने को मनहूस नहीं कहा कि फ़लाँ महीना मनहूस है, फ़लाँ महीने में अच्छा काम ना किया जाए, फ़लाँ महीने में कोई बेहतर काम ना किया जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी महीने को मनहूस नहीं कहा। लेकिन आज बहुत सारे लोग बग़ैर किसी दलील के अपनी जानिब से बाज महीनों को बाबरकत मानते हैं और इसके अंदर बातिल और गैर जो है साबितशुदा इबादतें हैं, इसी तरह बहुत सारी खुराफात उसमें करते हैं, और कुछ महीनों को बाबरकत मानते हैं उसमें कुछ खुराफात करते हैं, और कुछ महीनों को मनहूस समझते हैं और उसमें कार्य खैर नहीं करते, उसको बुरा भला कहते हैं। मेरे भाइयों, उससे बड़ी ताज्जुब की बात तो ये है कि आज जो बातें बग़ैर किसी दलील के, आज जो बातें बग़ैर किसी दलील के, आज जो अकायद बग़ैर किसी दलील के लोगों के जहनों में कानों में डाल दी जाती हैं, लोग फौरन उसको तस्लीम करते हैं, उस पर अमल भी शुरू कर देते हैं। देखिए आप, बग़ैर दलील के, कोई दलील उनके पास नहीं है, बग़ैर दलील के कोई भी बात आकर के बता दी, अब उस पर अमल शुरू,
लेकिन जो बातें, जो अकायद, जो इबादात साबित हैं, कुरान और हदीस की रोशनी में साबित हैं, उस पर अमल करने का मामला आता है तो राह फरार इख्तियार करते हैं, भागने की कोशिश करते हैं। और बहुत सारे मामलात में आप देखें डाउट वाली चीज़ों को लोग ज़्यादा पसंद करते हैं। भाई किताब और सुन्नत के अंदर अकीका साबित है, आप अकीका अपने बच्चों का कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग मज़ारों पर जा कर के अपने बच्चों का सर मुड़वाना पसंद करते हैं। हालांकि शिर्क है, और एक तो शिर्क, दूसरे एतबार से शक वाली चीज़, डाउट वाली चीज़, ये करोगे गुनाह मिलेगा। बाज़ लोग कह रहे हैं गुनाह मिलेगा, बाज़ लोग कह रहे हैं कि तुम्हारे बाबा खुश होंगे, जन्नत तुम्हें मिलेगी, डाउट वाली चीज़ है। एक तरफ साबित शुदा चीज़, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमल, सहाबा इकराम का अमल, उम्मत का इजमा, उम्मत का इत्तेफाक, अकीका नहीं करवाते, बच्चों के बाल निकालने के लिए हज़ारों रुपये खर्च कर देते हैं, लेकिन जो साबित शुदा अमल है उस पर अमल नहीं करते। तो मेरे भाइयों, एक मिसाल के जरिए हम बात को समझ सकते हैं। दो पानी के गिलास हैं, आपको शदीद प्यास लगी हुई, सख्त प्यास लगी हुई है, दो पानी के गिलास हैं, दो ही हैं, उसके अलावा नहीं है। अब आपको पानी पीना है, एक गिलास के ताल्लुक से लोग कहते हैं कि भाई इसमें जहर मिला हुआ है, समझ रहे हैं बात को। एक गिलास पानी जो है, दो गिलास रखे हुए हैं, लोगों का कहना है कि उसमें से एक गिलास, बाकायदा इशारा करके बता रहे हैं, एक गिलास का पानी पियोगे इसमें जहर है। बाज़ लोग कहते हैं नहीं नहीं उसमें जहर नहीं है, एक ही गिलास के ताल्लुक से इख्तलाफ है, लेकिन दूसरे गिलास पानी के ताल्लुक से किसी का इख्तलाफ नहीं है, इसमें जहर नहीं है। तो आप क्या करेंगे, आपको डाउट हो गया इस गिलास के मामले में, इसमें जहर है, बाज़ लोग कह रहे हैं जहर है, बाज़ लोग कह रहे हैं जहर नहीं है, लेकिन दूसरा गिलास जो बाजू रखा हुआ है उसके ताल्लुक से सब मुत्तफिक हैं कि इसमें जहर नहीं मिला हुआ है, यह साफ और शफाफ पानी है। अकलमंद इंसान क्या करेगा, अकलमंद इंसान क्या करेगा, डाउट वाली चीज़ को छोड़ेगा, जो डाउट नहीं है, जिसके अंदर सब मुत्तफिक हैं, वो पानी पी लेगा। आज हम देखते हैं कि जिन चीज़ों में इख्तलाफ है, मिसाल के तौर पर बहुत सारे लोग कुरान खानी करते हैं, अब बहुत सारे लोग कुरान खानी करते हैं, अक्सर उलमाए किराम ने कहा, हत्ता के अहनाफ के उलमाए किराम ने तक कहा कि कुरान खानी करना, घर की ओपनिंग के वक्त कुरान पढ़ना, किसी के मरने के बाद कुरान पढ़ करके उसे बख्शवाना, ये बिदात है। लेकिन लोग उसमें डूबे हुए हैं, डाउट वाली चीज़ है, उसमें डूबे हुए हैं। लेकिन मैयत की तरफ से औलाद सदका करें, मस्जिद में पैसा लगाए, सदका और खैरात करें, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित, सहाबा इकराम से साबित, ये डाउट इसके अंदर बिल्कुल नहीं है। उस चीज़ को हम इख्तियार नहीं करते, जिस चीज़ में इख्तियार है उसी में अपनी एनर्जी वेस्ट करते हैं, अपना पैसा भी वेस्ट करते हैं। अब क्या होगा, अगर उसमें सवाब नहीं है, गुनाह है, तो फिर क़यामत के दिन अल्लाह के सामने पकड़े जाएंगे। तो मेरे भाइयों, बड़ा ताज्जुब होता है कि जो इबादात, जो रसूमात बग़ैर दलील के हमारे सामने रखे जाते हैं, हम फौरन उसको तस्लीम कर लेते हैं, और जो चीज़ें वाज़े कुरान और हदीस की रोशनी में साबित हैं, नमाज वाजिब है, नमाज फ़र्ज है, कौन डाउट कर सकता, कौन इख्तलाफ इसमें करता है। क्या किसी मसलक के इमाम ने यह कहा कि दिन भर में 5 वक्त की नमाज़ें वाजिब नहीं है, फ़र्ज नहीं है? कोई एक इमाम, कोई एक मौलवी, कोई एक पीर हमें ऐसा मिलता है जो कहे कि भाई दिन में 5 वक्त की नहीं, 4 वक्त की फ़र्ज हैं? सब मुत्तफिक हैं दिन में 5 वक्त की नमाज फ़र्ज है, छोड़ोगे तो गुनाह मिलेगा, अल्लाह के पास पकड़े जाओगे। दाढ़ी के मुतालिक किसका इख्तलाफ है, दाढ़ी के मुतालिक इख्तलाफ इसमें है कि एक मुशरिक की जाए या दाढ़ी को उसी हालत में छोड़ दिया जाए। दाढ़ी मोड़ने को तो कोई नहीं कहता, दाढ़ी काटने को तो कोई नहीं कहता, जिन चीज़ों में इख्तलाफ हो उन चीज़ों को हम इख्तियार कर लेते हैं। जिन चीज़ों के अंदर कोई इख्तलाफ नहीं, वाज़े अल्लाह उसके रसूल का हुक्म है, आपने फरमाया दाढ़ी को उसी हालत में छोड़ दो। टकने से ऊपर पैंट रखने का मसला है, किसी का फतवा, किसी का इख्तलाफ आपको मिलेगा? भाई जो चीज़ें बिल्कुल वाज़े हैं पहले उस पर अमल करो, अपने बच्चों का पहले अकीका करवाओ। अब बाल काटना है नहीं काटना है, बकरा जुबा करना है नहीं करना है, मजार पर जाना है नहीं जाना है, तहकीक करो, दलील मिले तो अमल कर लो, दलील कोई मिलने वाली नहीं है। तो मेरे भाइयों, यही मामला पूरी तरह से आप घुमा फिरा कर देख लें, यही मामला हमारे सामने, और इन्हीं चीज़ों में हम डूबे हुए हैं। जो बातें कानों में हमारे फूंक दी जाती हैं, हम उस पर अमल शुरू कर देते हैं। जो बातें वाज़े हैं, कुरान की आयात मौजूद, अहादीस मौजूद,
उस पर अमल करने का मामला आता है, हीले बहाने तलाशने लगते हैं। हमारे मौलवी तो ये कहते हैं, हमारे इमाम तो ऐसा कहते हैं, हमारे पास ऐसा नहीं है, हमारे पास वैसा नहीं है, हम रास्ते ढूंढते हैं भागने के लिए। याद रखिए, ये जो चोर रास्ते हम ढूंढते हैं, भले लोगों को पता ना चले, अल्लाह तबारक व तआला तो हमारे दिलों के भेदों को जानने वाला, अल्लाह तबारक व तआला हमारी हर मक्कारी से वाकिफ है। तो याद रखिए, तो मेरे भाइयों, आज उम्मत जिन खुराफात में मुलव्विस है, डूबी हुई है, उसमें से एक माह सफ़र को मनहूस समझना। अब आइए पहले ये जान लेते हैं, क्या कोई भी चीज़ बजाते खुद मनहूस होती है? क्या किसी चीज़ के अंदर ये ताकत है कि किसी को नुकसान पहुंचा सके या किसी को फ़ायदा पहुंचा सके? तो याद रखिए कि कोई भी चीज़ बजाते खुद मनहूस नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला ने दुनिया के अंदर कोई भी चीज़ मनहूस नहीं बनाए। प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस हैं, आपने फरमाया, इन कान शूम फफिस सलास, अगर किसी चीज़ में नहुसत होती तो तीन चीज़ों में नहुसत होती। एक, औरत में नहुसत होती, दूसरा घर के अंदर नहुसत होती, और तीसरा घोड़े के अंदर नहुसत होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर आप गौर करें, इससे एक नुक्ता ये निकलता है, आपने फरमाया अगर किसी चीज़ में नहुसत होती, इसका मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि किसी चीज़ में नहुसत नहीं होती, अगर होती तो इन तीन चीज़ों में होती, जिसका तज़किरा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत में, घोड़े में या घर में, तीन चीज़ों में नहुसत होती अगर होती तो, वरना अल्लाह तबारक व तआला ने किसी चीज़ को मनहूस नहीं बनाया। कोई चीज़ किसी के लिए मनहूस नहीं होती, अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत, अल्लाह की मर्ज़ी होती है कि वो किसी चीज़ को किसी के लिए बाबरकत बना देता है तो उसी चीज़ को किसी के लिए बेबरकत बना देता है। मिसाल के तौर पर दो तरह के लोग एक ही मर्ज़ में मुब्तला हो गए, दोनों को एक ही तरह की बीमारी आ गई। अब दोनों एक ही डॉक्टर के पास जाते हैं, दोनों एक ही तरह की दवाई लेते हैं, हम देखते हैं कि एक को शिफा मिलती है, दूसरे को रिएक्शन होता है, ज़्यादा बीमार हो जाता है। क्या बात है, दोनों एक ही तरह की बीमारी में मुब्तला, दोनों एक ही तरह के डॉक्टर के पास गए, दोनों एक ही तरह की दवाई लेते हैं, एक दवाई खाता है बीमारी ख़त्म हो जाती है, दूसरा दवाई खाता है उसे शिफा नहीं मिलती, उल्टा उसका मर्ज़ बढ़ जाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने दवाई को एक के हक में शिफा बना दिया, दूसरे के लिए उसको ज़्यादती का सबब बना दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला जिसके लिए चाहे, जिस चीज़ को चाहे बाबरकत बना देता है, और जिसके लिए चाहे, जिस चीज़ को चाहे बेबरकत बना देता है। मिसाल के तौर पर दो तरह के लोग एक ही तरह का बिजनेस शुरू करते हैं, एक को बड़ा फ़ायदा होता है, एक पैसों पर पैसे कमाता है, दूसरा कंगाल हो जाता है, कर्ज में मुब्तला हो जाता है। एक ही तरह का बिजनेस, अब अल्लाह तबारक व तआला ने एक के हक़ में उसको बाबरकत बना दिया, दूसरे के हक़ में उसको बेबरकत बना दिया। तो किसी भी चीज़ के अंदर ये ताकत नहीं है कि वो बजाते खुद किसी को नफ़ा पहुँचा सके या किसी को नुकसान पहुँचा सके, इल्ला माशा अल्लाह, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला जिसके लिए चाहे। और दूसरी चीज़, बरकत का माना और मफहूम समझने में अक्सर लोग गलती करते हैं। हम समझते हैं कि किसी चीज़ का ज़्यादा हो जाना बरकत है, हमारी सोच है। मिसाल के तौर पर महीने भर में 60-70 हज़ार रुपये तनख्वाह कमाता है, अरे भाई उसकी कमाई में बरकत है, बहुत ज़्यादा कमा रहा। अगर कोई 100 साल 110 साल जी ले, हम समझते हैं उसकी उम्र में बरकत है, और हम समझते हैं कि खाना बच गया, उसे फेंकने की नौबत आ गई, हम समझते हैं कि खाने में बरकत है। कितनी बरकत है खाने में, खाना सब खा गए, फिर खाना इतना बचा कि कुत्तों को डालना पड़ा। मेरे भाइयों, बरकत का ये माना और मफहूम नहीं है। बरकत किसको कहते हैं? बरकत चीज़ मकदार के एतबार से अगरचे कम हो लेकिन उसका फ़ायदा ज़्यादा हो, यह बरकत। चीज़ मकदार के एतबार से कम हो लेकिन उसका जो फ़ायदा हो, फ़ायदा ज़्यादा हो। मिसाल के तौर पर खाना थोड़ा था लेकिन सब ने पेट भर करके खाना खा लिया, सबका पेट भर गया, तो खाने में बरकत है। तनख्वाह दिन भर में 250-300 रुपये कमा लेता है लेकिन बीमारी से बचा हुआ, कर्ज से बचा हुआ है, तरह तरह की फजूल आदतों से, पैसे वेस्ट करने से, हरामकारी से बचा हुआ है, तो उसकी 250-300 रुपये तनख्वाह में उसके लिए बरकत है। उम्र 50 साल 60 साल की मुख्तसर सी ज़िंदगी पाया,
लेकिन कारनामे ऐसे किए कि 100 साल जिंदगी पा करके उम्र पा करके लोग नहीं कर पाते, तो समझ लीजिए उसकी उम्र में बरकत है। असलाफ इकराम की जिंदगियां उठाइए, सहाबा इकराम की जिंदगियां उठाइए, खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी, आपकी उम्र कितनी थी, कितनी उम्र आपको मिली? 63 साल, 63, 63 साल की उम्र। फिर उसमें से 40 साल निकालिए नबूवत से पहले के, आपका जो असल मिशन शुरू हुआ, आपका जो असल काम शुरू हुआ वो 40 साल के बाद से। अब 63 में से 40 निकालेंगे तो कितने बचे? 23 साल। अब 23 साल की उम्र में या 23 साल के वक्फे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना बड़ा कारनामा किया, कैसा कारनामा किया? हर कच्चे पक्के घर में तौहीद की दावत को पहुँचा दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो ये अल्लाह के नबी की ज़िंदगी में बरकत थी। असलाफ इकराम, सहाबा इकराम की ज़िंदगी, खुलफाए राशिदीन 30 साल का दौर, हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान, हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन, इनकी तीन जो चार खलीफा थे इनकी खिलाफत का दौर मुद्दत कितनी थी? 30 साल। 30 साल में इन्होंने क्या क्या कारनामे अंजाम दिए। 30 साल की मुद्दत में इस्लाम रूम, फारस, फलस्तीन, बहुत सारे इलाकों में इस्लाम फैल चुका, ये इनकी उम्रों में बरकत थी। मुहद्दिसीन की ज़िंदगी उठा लीजिए, हज़रत इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह कितनी ज़िंदगी गुजारे, 100 साल जिए, 120 साल जिए, मुख्तसर ज़िंदगी, 60 से कम ज़िंदगी या उससे ऊपर, लेकिन कारनामे कैसे अंजाम दिए, कैसा कारनामा अंजाम दिया? आपकी अजमत के लिए, आपकी बड़ाई के लिए आपकी किताब, आपकी जमा करदा अहादीस की किताब सही बुखारी काफ़ी है। असहल किताब मिन बाद किताब अल्लाह, रुए ज़मीन पर अल्लाह की किताब कुरान मजीद के बाद सबसे सच्ची कोई किताब तो इमाम बुखारी की लिखी हुई सही बुखारी। मेरे भाइयों, कारनामा अंजाम दिया। इमाम इब्ने तैमिया, ये अहले हदीसों के बहुत बड़े इमाम गुजरे हैं, 7वीं सदी हिजरी के, इतने बड़े इमाम के इस्लाम के शरीयत के हर पहलू के अंदर इनकी कोई ना कोई किताब हमें मिल जाएगी। तफसीर के मामले में भी कोई किताब इनकी लिखी हुई मिलेगी, अहादीस के मामले में, फ़िक के मामले में, उसूल फ़िक के मामले में, मसाइल के मामले में, फतावे, हर चीज़ के अंदर इनकी किताब हमें मिल जाएगी। बड़ी मुख्तसर से उम्र पाई। और तारीख लिखने वाले, इनकी सीरत लिखने वाले कहते हैं कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी में जो किताबें लिखी हैं, अगर उनकी किताबों को, उनकी लिखी हुई किताबों के सफहात को उनकी ज़िंदगी से कंपेयर किया जाए, मुआजना किया जाए, हिसाब लगाया जाए, तो पैदाइश के दिन से लेकर मरने के दिन तक एक दिन में 20-20 सफ़े उन्होंने लिखे हैं। कितने? जाहिर बात है, पैदा होने के बाद कोई कलम कापी लेकर लिखने के लिए बैठ नहीं जाता, कम से कम 10 साल 15 साल की उम्र से उन्होंने शुरू किया होगा, लेकिन फिर भी मान लिया जाए उनके पैदाइश के दिन से वफात के दिन तक का हिसाब लगाया जाए तो एक दिन में कितने लिखे हैं, कितने सफ़ात उन्होंने लिखे हैं? 20 सफ़ात उन्होंने लिखे हैं। आज उनकी किताब ले, उनकी लिखी हुई किताबें लेकर हम पढ़ने के लिए बैठ जाएं, कई साल गुजर जाएंगे, किताबें पढ़ नहीं पाएंगे। एक उनकी किताब है, उनकी मजमुआ फतावा, फतावा इब्ने तैमिया, 37 जिल्दों में, कितने? 37 जिल्दों में खाली उनके फतवाओं को जमा किया गया है। तो मेरे भाइयों, असलाफ इकराम की ज़िंदगियाँ, आज हम समझते हैं कि उम्र बहुत लंबी चौड़ी पा लिया, दांत गिर के फिर दांत वापस आ गए। बहुत सारे लोग तो सोने में तोलते हैं, बहुत सारे लोग तो चांदी में तोलते हैं कि भाई इसकी ज़िंदगी में बरकत है। कैसी बरकत है? क्या उसने वाकई अपनी पूरी ज़िंदगी, 100 साल ज़िंदगी उसने गुजारी, क्या 100 साल ज़िंदगी कामिल व मुकम्मल अल्लाह और उसके रसूल की इत्तबा पर उसने गुजारी है? और बहुत सारे लोग दुआ देते हैं, अल्लाह आपकी उम्र लंबी करे। मैं कहता हूँ ये दुआ नहीं, बद्दुआ है। उम्र लंबी करे क्या मतलब है? उम्र जितनी लंबी होगी गुनाह भी शायद उतने ज़्यादा होंगे, हिसाब भी उतना अल्लाह को ज़्यादा देना होगा। इसीलिए जब भी आपको किसी को दुआ देना हो तो आप ये ना कहें कि अल्लाह आपकी उम्र लंबी करे, आप कहिए अल्लाह आपकी उम्र में बरकत दे, अल्लाह आपकी उम्र में बरकत दे। भले आप 100 साल जिए, लेकिन अल्लाह के सामने जब आप खड़े हों तो आपका 100 साल जीना आपके लिए नदामत और शर्मिंदगी का जरिया ना बने। अल्लाह, मैंने इतनी लंबी ज़िंदगी गुजारी, गुनाह भी मेरे बहुत ज़्यादा, हिसाब किताब की लिस्ट भी मेरी लंबी, कैसे हिसाब किताब दूँ, कैसे हिसाब किताब दूँ? तो इसलिए बरकत का माना और मफहूम आज समझ लीजिए कि चीज़ बढ़ेगी, बलेगी,
थोड़ी हो, मिकदार में कम हो, लेकिन उसका फ़ायदा ज़्यादा हो, ये बरकत है। चीज़ का ज़्यादा होना, किसी भी शय का ज़्यादा होना, ये बरकत नहीं है, ये बरकत नहीं है। तो इसी तरह देखिए, आज माशरे के अंदर जो खुराफात हैं, मैं बता रहा था कि महीने को यानी सफ़र के महीने को मनहूस समझना, ये जो अकीदा है ये इस्लाम का, मुसलमानों का, मोमिनों का अकीदा नहीं है, ये कुफ्फार और मुशरिकीन का अकीदा है, कुफ्फार और मुशरिकीन का अकीदा है। इस्लाम इसकी तरदीद करता है, इस्लाम से इसका दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं, कोई वास्ता नहीं। अब देखिए, खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र के ताल्लुक से फरमाया, ला अदवा वला तयारत वला हम वला सफ़र। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना ही कोई बीमारी मुतअद्दी होती है। मुतअद्दी माने यानी एक दूसरे को लगना, किसी बीमारी के अंदर ये ताकत नहीं है, मुझे बुखार आ गया तो मेरा बुखार आपको नहीं लग सकता, मुझे ज़ुकाम आ गया मेरा ज़ुकाम आपको नहीं लग सकता, मुझे कोई दूसरी बीमारी आ गई वो बीमारी आपको नहीं लग सकती, बीमारी के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि मुझसे मुंतकिल होकर के आप में चले जाएं। वल्लाह तबारक व तआला चाहे तब की बात, ना ही कोई बीमारी मुतअद्दी होती है और ना ही परिंदों के ज़रिए से फाल खोलना जायज़। जिस तरह आज तोते पोपट के ज़रिए से, कबूतरों के ज़रिए से चिट्ठी निकाली जाती है, आगे के अहवाल मालूम करने की कोशिश की जाती है, तो इस तरह की सारी चीज़ें हराम हैं। गैब का इल्म रखने वाला सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात है, ये सारी चीज़ें शिर्क में आ जाती हैं। और फरमाया, हामा का भी कोई अकीदा नहीं है। ज़माने जाहिलियत में क्या होता था, अगर घर की छत पर उल्लू आकर बैठ जाए और वह शोर मचाने लग जाए या फिर घर पर आकर बैठ जाए तो लोग समझते थे हमारे लिए बर्बादी है, और इस तरह का अकीदा आज भी लोगों में पाया जाता है। रात में उल्लू पुकारा, रात में आकर के उल्लू घर की छत पर बैठ गया तो हम समझते हैं कि भाई इसके ज़रिए से साढ़े साथ ही लग जाएगी, नहुसत आ जाएगी। और आपने फरमाया वाला सफ़र, और सफ़र को मनहूस समझना ये भी जायज़ नहीं है। वाज़े तौर पर देखिए, दलील हमारे सामने आ गई, वाज़े तौर पर दलील आ गई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े तौर पर मना कर दिया, लेकिन फिर भी दिल मुतमइन नहीं होता। बहुत सारे लोग अंदर से डगमग रहते हैं, हाँ भाई सही है, अल्लाह के नबी की हदीस है, लेकिन बहुत सारे लोग बोलते हैं, बहुत सारे लोग ऐसा कहते हैं। मेरे भाइयों, बहुत सारे लोगों के पीछे लग जाओगे तो जहन्नम तक पहुँच जाओगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान, आपका एक जुमला, आपकी एक बात और पूरी कायनात और उस बात के खिलाफ हो जाए तो एक मोमिन की शान होती है, वो तमाम कायनात को अपनी ठोकर में रखे और नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को अपने सर पर रखे। ये ईमान का तकाजा है। अगर थोड़ा बहुत भी हमारे दिल में डाउट आ गया, थोड़ा बहुत भी शक आ गया, शायद अल्लाह के नबी का फरमान ऐसा नहीं होगा, तो फिर अपने ईमान का हम जायज़ा लें, हम ईमान वाले हो ही नहीं सकते। और बाज़ लोग कुरान मजीद की एक आयत करीमा है, उस आयत करीमा को दलील बनाते हुए कहते हैं कि भाई माह सफ़र मनहूस है, और कहते हैं कि कुछ दिन मनहूस हो सकते हैं। दलील क्या है, सूरह फुसिलत की आयत नंबर 16 है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, फ़अरसलना अलैहिम रीहन सरसरन फ़ी अय्यामिन हुसातिन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि हमने कौम आद पर मनहूस अय्याम में अज़ाब नाजिल किया, तेज़ और तुंद आंधी उन पर नाजिल कर दी। अब बाज़ लोग कहते हैं देखो अल्लाह ख़ुद कुरान में कह रहा है मनहूस दिनों में अल्लाह ने अज़ाब भेजा, तो बाज़ दिन मनहूस होते हैं। तो इसकी दलील, इसका जवाब ये है, ठीक है अगर बहस के तौर पर उनकी बात मान लें, अब कौम आद पर जिस दिन अल्लाह तबारक व तआला ने अज़ाब भेजा, कौम आद ये सालेह अलैहिस्सलाम की कौम थी, तो हलाक कौन हुए, कौम आद, और हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम के वो लोग हलाक हुए, वो लोग बर्बाद हुए जो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाते थे, लेकिन सालेह अलैहिस्सलाम बच गए और उन पर ईमान लाने वाले बच गए। तो बात यहाँ पर यह है कि जो लोग ईमान नहीं लाए, जो लोग बगावत किए, उनके लिए अल्लाह ने उस दिन को मनहूस बना दिया, लेकिन सालेह अलैहिस्सलाम और उनको मानने वाले ईमान वालों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस दिन के लिए बरकत बना दिया, उस दिन को उनके लिए बरकत बना दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनी इसराइल, फिरौन को अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लश्कर के साथ समंदर में डुबो दिया, तो वो दिन फिरौन के लिए क्या था, मनहूस दिन था, लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल फिरौन के अजाब से बच गए, उसके जुल्म से बच गए, लेकिन वो दिन मूसा अलैहिस्सलाम और बनी इसराइल के लिए नियामत था। लूत अलैहिस्सलाम की कौम पर अल्लाह ने पत्थरों की बारिश की, तो वो दिन
लूत अलैहिस्सलाम की कौम के नाफरमानों के लिए अजाब का दिन बना, बेबरकत दिन बना, मनहूस दिन बना, लेकिन अल्लाह ताला ने लूत अलैहिस्सलाम को और उन पर ईमान लाने वालों को बचाया तो वो दिन उनके लिए बाबरकत बन गया। तो बताने का मकसद यही है कि कोई भी दिन, कोई भी महीना, कोई भी चीज़ बजाते खुद मनहूस नहीं होती। अल्लाह तबारक व तआला जिसके लिए चाहे उसे मनहूस बना देता है, उसके ज़रिए से आजमाता है। और एक बात याद रखिए, अल्लाह तबारक व तआला हर चीज़ पर कादिर है, हर चीज़ पर अल्लाह तबारक व तआला कादिर है। जिस चीज़ के ज़रिए हम सुकून हासिल करते हैं उन्हीं चीज़ों के ज़रिए अल्लाह अजाब भी देने पर कादिर है। मिसाल के तौर पर औलाद अल्लाह तबारक व तआला की अजीम नियामत है, अल्लाह का इनाम है। अगर औलाद सालेह है, नेक है तो इनाम है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से रहमत है। अगर वही औलाद नाफरमान है, बदमाश है, वालिदैन को सताने वाली है, तो फिर वो औलाद वालिदैन के लिए अज़ाब है। आज जिन चीज़ों के ज़रिए हम राहत हासिल करते हैं, इन्हीं चीज़ों के ज़रिए अल्लाह तबारक व तआला अज़ाब देने पर कादिर, ये बात जान लीजिए। तो खुलासा इसका यही है कि कोई भी चीज़ बज़ात खुद मनहूस नहीं होती, अल्लाह जिसके लिए चाहे उसको मनहूस बना देता है, बेबरकत बना देता है, और जिसके लिए चाहे बाबरकत बना देता है। और इसी तरह ये जो सफ़र का महीना है, इसकी तारीख पर अगर हम नज़र डालें तो हमें मालूम होगा कि इस महीने के अंदर बहुत सारे अच्छे काम हुए। मिसाल के तौर पर इसी महीने के अंदर हिजरत के बाद जिहाद के ताल्लुक से जो सबसे पहली आयत नाजिल हुई, इसी महीने के अंदर नाजिल हुई। इसी तरह उम्मत की माँ नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे चहेती बीवी हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का निकाह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब हुआ, इसी महीने के अंदर हुआ। तो फिर अगर ये महीना मनहूस होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में निकाह करते। मेरे भाइयों, बड़े ताज्जुब की बात है, ये वो कौम जो कभी पहाड़ों का जिगर चाक किया करती थी, ये वो कौम जो कभी किसी जंगल में चली जाती तो जंगल के वहशी जानवर इनका इस्तकबाल करते, अपने बच्चों को लेकर के वहाँ से निकल जाते। ये वो कौम जो कभी 313 थी तो हज़ारों पर भारी थी। ये वो कौम जो भूखे शेरों की तरह मैदान जंग में लड़ा करती थी। ये वो कौम जो कभी ज़िंदगी से ज़्यादा मौत को पसंद करती थी। आज ये कौम इतनी काहिल, इतनी कमज़ोर, इतनी बुज़दिल बन चुकी है कि रास्ते चलते हुए अगर बिल्ली भी रास्ता काट देती है तो इनका अकीदा डगमगा जाता है। रात में उल्लू पुकारे, इनकी नींदें उड़ जाती हैं। रात में कुत्ते भौंकें, इनकी नींदें उड़ जाती हैं। एक तावीज़, एक धागा, एक नींबू पर इनके अकीदे फिसल जाते हैं। ये हमारा ईमान, ये अकीदा लेकर के हम अल्लाह के पास पहुँचेंगे, ये ईमान की कैफियत लेकर के अल्लाह के सामने पहुँचेंगे तो यकीनन जन्नत मांगते हुए हमें शर्म आएगी। यकीनन आज के दौर में अगर हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ज़िंदा होते तो यकीनन जानिए उनकी तलवार होती हमारे गर्दने होती, क्योंकि आज हमारा जो अकीदा है वही अकीदा कुफ्फार और मुशरिकीन का था। अल्लाह के लिए इन सारी बातिल और बेबुनियाद चीज़ों को छोड़ें, नज़रअंदाज करें, दूर रखें, और जो बातें कुरान और हदीस से साबित होती हैं और उन्हीं चीज़ों पर अमल करने की कोशिश करें, और अपने अंदर एक तहकीक का जज्बा हमेशा पैदा रखें, हमेशा अपने अंदर तहकीक का जज्बा रखें। अब दुनिया के मामले में कोई भी छोटी मोटी चीज़ हम ख़रीदने के लिए जाते हैं, मिसाल के तौर पर 10-15 हज़ार का एक मोबाइल फ़ोन ख़रीदने के लिए जाते हैं तो कितनी तहकीक करते हैं, कितनी तहकीक करते हैं। हमें अगर मोबाइल के ताल्लुक से ज़्यादा नॉलेज नहीं है, हमारे दोस्तों में जो सबसे बेहतर मोबाइल यूज़ करता है उसको ज़्यादा जानकारी, उसको साथ ले जाते हैं। गारंटी, वारंटी, उसका बिल, उसका डेट, सारी चीज़ों पर हमारी तहकीक होती है। कितने दिनों तक टिकने वाली चीज़ है, क्या ज़िंदगी भर आपके साथ रहेगी, चंद दिनों में आप यूज़ करेंगे, चंद दिन में ख़राब हो सकती है। इस चीज़ के लिए, दुनिया की इस हकीर चीज़ के लिए हमारे अंदर इतनी तहकीक, लेकिन दीन के मामले में बिल्कुल तहकीक नहीं। कोई भी मुल्ला मौलवी आकर के कोई भी बात हमारे जहनों में डाल दे, उस पर हम अमल करना शुरू कर देते हैं। अल्लाह के लिए बचें। अगर दुनिया के मामले में आप नुकसान उठाते हैं, जाहिर बात है वो नुकसान आप भर सकते हैं, उसका भरपाया हो सकता है, लेकिन आखिरत के मामले में आप फिसल जाएँ तो आखिरत के दिन आपका हाथ कोई पकड़ने वाला नहीं होगा। अपने भी दूर होंगे, पराए भी दूर होंगे। अल्लाह से हम इन्हीं बातों पर अल्लाह तबारक व तआला से मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को
हमेशा किताब सुन्नत पर अमल करने वाला बनाए। हर किस्म की बिदात खुराफात से अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें महफूज रखे, बचने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिर दवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।